आपके कोई उस्ताद हैं या आपके कुदरती तौर पे वो आप खुद ही? नहीं जी, मेरे उस्ताद हैं, ये शेख साहब मेरे साथ ही बैठे हुए हैं। पहले ना रिदम सीखा है। रिदम सीखने के बाद मैंने फिर गाना गाया, गाना सीखा है, बाकायदा गाना सीखा है मैंने। जब हमारे यहाँ माहौल कुछ ऐसा था दोस्तों में कि हमारे पास रिदम वाला नहीं था, रिदम प्लेयर हमारे पास नहीं था। फिर मैं एज ए यानी कि म्यूजिशियन, अब मैं आपको ना आइंदा आपको क्लब ले जाऊंगा, वहाँ पे हमारे इंस्ट्रूमेंट पड़े, तबला भी है, हारमोनियम भी है, तो हम आपको ना उस साज सामान के साथ आपको सुना। तो ये अब आप इसके अलावा क्या काम करते हैं? मैं कारोबार है और पाले अली उलझियां निभा जान गए जिद कोल तू सड़ना आपके पहलू में आकर रो दिए, दास्ताने गम सुना कर रो दिए। हमें भूल गया कखा वांगू रुल गया, हसना में भूल गया कखा वांगू रुल गया, जदा दिया टुटियां यारियां। वालेकुम गाइस, मैं हूँ संजफ अली। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल संजफ अली व्लॉग। तो हमें सबसे पहले मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है एंड शेयर करना है। टॉप पे आईडी संजफ नाम पे आपको सभी लाइक, फॉलो एंड शेयर करना है। तो सबसे पहले मैं आपसे माफ़ी चाहता हूँ कि मैं व्लॉग नहीं बना पाया और मैंने व्लॉग नहीं दिया, इसकी वजह से मैं आपसे सबसे माफ़ी चाहता हूँ। अब मैं कुछ दिन पहले बाबा के साथ एक ढाबे पे गया था। वहाँ पर चाय पीने बाबा के दोस्त और मैं और बाबा थे। वहाँ पर हम लोग ढाबा पर चाय पीने गए थे, तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा खूबसूरत आवाज़ में एक सिंगर थे गा रहे। ढाबे पे जिस दिन गए थे उस दिन वहाँ पर एक बहुत प्यारी सॉन्ग एक हमारे कानों में आया था। बहुत प्यारी आवाज़ में उन्होंने गाया सॉन्ग। तो उस दिन हम लोग व्लॉग बनाए। मैंने सोचा कि हम लोग उधर ही व्लॉग बना लेते हैं। हमने व्लॉग बनाए भी सही, लेकिन उस दिन उधर शोर बहुत ज़्यादा था, ट्रैफिक का शोर था। इसकी वजह से मैंने चेक किया, व्लॉग सही नहीं था। घट तुमने नहीं की थी, घट मैं भी नहीं की थी, दोनों लेती गल्लां एहो माड़ियां आए, जदा दियां टुटियां यारियां, हसना भी भूल गया कखा वांगू रुल गया, जदा दियां टुटियां यारियां, जदा दियां टुटियां यारियां। तो मैंने कहा अब आइए न्यू व्लॉग बनाते हैं, तो इसलिए मैंने उनसे टाइम लिया। उसके बाद जिस दिन मैंने टाइम लिया था उसी शाम को मैं खेल रहा था, तो उसी दिन वहाँ पर एक बच्चा पता नहीं कई पत्थर फेंक रहा था, तो अचानक मेरी आँख पे पत्थर लगा था। इसकी वजह से मेरी आँख पे आइस के लेंस जो हैं उधर स्क्रैचेस आ गए और आइस की जो बैक जगह थी, आइस की बैक साइड पे ब्लड सर्कुलेट हुआ। उसकी वजह से मुझे धुंधला धुंधला नजर आने लगा। तो इसी वजह से मैं डॉक्टर के पास गया, चेक करवाया, तो उन्होंने कुछ ड्रॉप और मेडिसिन दी। तो उन्होंने 2 वीक्स का रेस्ट दिया था मुझे। तो मैं 2 वीक्स का रेस्ट में मैंने इसलिए मैंने आपसे व्लॉग शेयर नहीं किया। मैं इसलिए माफ़ी चाहता हूँ आपसे। मैं ये चाहता हूँ कि ये खूबसूरत सी आवाज़ में आपके कानों तक पहुँचाऊँ। तो उस वक्त मैंने वीडियो बनाना मुनासिब नहीं समझा जब मुझे चोट लगी थी। तो अब तो मैं मम्मा बाबा की दुआओं से ठीक हो गया हूँ। तो अब हमने उन्हीं से टाइम लिया है। तो आइए अब स्टार्ट करते हैं न्यू वीडियो का। तो आइए अब चलते हैं। ये है अंकल शाहिद साहब, ये है अंकल जफ़र साहब, ये है अकबर साहब, ये है इफ्तार, ये है ये बहुत प्यारी आवाज़ में सॉन्ग गाते हैं। तो आपकी आवाज़ जो है बहुत अच्छी आवाज़ है, बिल्कुल छूने वाली आवाज़ आपकी। तो आप गाना अपना शौक से गाते हैं या एज ए प्रोफेशनल गाते हैं? मैं शौक से गाता हूँ गाना, प्रोफेशनल तो नहीं है, बस शौक है गाना। आप बचपन से दोस्त हम सारे थे? सब हम आए हैं तो मिल के बस शुरू से शौक है। नाच भी पहले पढ़ते थे, आप थोड़ी सी खेती कर लेते हैं। अच्छा, तो ये जो है गाना इसके अलावा कोई और भी आप काम करते हैं? जी, मैं शुगर मिल में एज ए क्लर्क काम करता हूँ और गाना मैं शुरू से शौक से ही गा रहा हूँ। हम सब दोस्त बचपन से ही गा रहे हैं, हमें शौक है गाने का, प्रोफेशनल नहीं करते हैं। अच्छा, आपके कितने बच्चे हैं? मेरा एक बेटा है।
आपने या शादी या किसी फंक्शन का आपने कोई प्रोग्राम किया? जी, शादी में काफ़ी प्रोग्राम किए हैं पहले, लेकिन अब कुछ अर्से थे हम ज़रा दूर हैं इनसे। आपके कोई उस्ताद हैं या आपके कुदरती तौर पे वो आपको दी? नहीं जी, मेरे उस्ताद हैं, ये शायद साहब मेरे साथ ही बैठे हुए हैं, उनसे मैंने काफ़ी सीखा है। जितना भी मैं गुनगुना लेता हूँ इन्हीं भाई की बदौलत है। ये शायद साहब हमारे उस्ताद हैं। आपको एज ए प्रोफेशनल किसी और जगह पे ऑफर हुई है, जैसे कोई फिल्म हो जाए वैसे कोई? नहीं, मूवी में तो नहीं चांस मिला, लेकिन शादी में काफ़ी प्रोग्राम किए हैं, अच्छे प्रोग्राम किए हैं, बड़े लोगों के प्रोग्राम किए हैं, अफसरों के प्रोग्राम किए हैं, हाल प्रोग्राम किए हैं, काफ़ी प्रोग्राम किए हैं। तो वो उसके शोबे में जाने का चांस नहीं बना, ना ही हमने ट्राई की है उससे। तो आइए मैं आपको मिलाता हूँ जो यहाँ पर इस ग्रुप में तबला बजाते हैं। अकबर नगाई साहब हैं, तो ये तबला बजाते हैं इस ग्रुप में। आपको इन प्रोफेशनल में कितना अर्सा हो गया? प्रोफेशनल में मुझे तकरीबन 10 साल हुए हैं, लेकिन मैं 20 साल से 25 साल से सीख रहा हूँ। अभी तक सीख रहा हूँ। या सिर्फ आप तबला बजाते हैं, इसका कुछ गाते नहीं नहीं आप? बेटे, मैंने पहले ना रिदम सीखा है। रिदम सीखने के बाद मैंने फिर गाना गाया, गाना सीखा है, बाकायदा गाना सीखा है मैंने। जब हमारे यहाँ माहौल कुछ ऐसा था दोस्तों में कि हमारे पास रिदम वाला नहीं था, रिदम प्लेयर हमारे पास नहीं था। फिर मैं एज ए यानी कि म्यूजिशियन, फिर मैंने हारमोनियम भी सीखा, तबला भी सीखा। फिर हमने एक छोटा सा क्लब बनाया, जिसके कुछ हमारे जो दोस्त हैं वो अल्लाह को प्यारे हो गए, तो फिर हम रह गए थोड़े दोस्त, 2-3 बंदे हैं। तो हमारा भी ये शौक़ वो ज़ौक़ की तरह तो नहीं, लेकिन हम ना इसको करते हैं थोड़ा ऐसे इसको लेके चलते हैं। आपके ग्रुप का नाम क्या है और आपका ग्रुप अभी स्टॉप हुआ या बाकायदा अभी काम करता है? हाँ बेटे, हमारे ग्रुप का नाम है सांवल की संगीत। तो ये अरसा को तकरीबन 35-40 साल से ना, तो हमने इधर जंग शहर में ना अपना क्लब बनाया हुआ था, जिसमें हमारे दोस्त फौत हो गए, सीनियर जो थे। उसके बाद फिर कुछ अरसा हमारा काम स्टॉप हुआ, नाज़ौर कैसर साहब, तो स्टॉप हो गया हमारा काम। तो हमने फिर इसको रोक दिया थोड़ा, फिर यानी कि आउटसाइड हो गए, कोई यानी कि हम मुख्तलिफ ग्रुपों में चले गए। हमने कभी किसी ग्रुप के साथ काम कर रहे हैं, कभी किसी के साथ काम कर रहे हैं, लेकिन मसरूफियात है हमारे शौक़ की या हमारे ज़ौक़ की। मैं तो खुद प्रोफेशनल आदमी हूँ, लेकिन जो हमारे साथ मुंसलिक है ना दोस्त, वो प्रोफेशनल तो नहीं, लेकिन वो ज़ौक़ और शौक़ वाले हैं। तो बेटे, हम सारे राह जा रहे थे, तो आप दोस्त तमाम मिले, तो हमने सोचा कि चलो इधर आपको थोड़ा इंटरटेनमेंट हो जाए। तो अब मैं आपको ना आइंदा आपको क्लब ले जाऊंगा, वहाँ पे हमारे इंस्ट्रूमेंट पड़े हैं, तबला भी है, हारमोनियम भी है, तो हम आपको ना उस सामान के साथ आपको सुना। तो ये कह रहे हैं अब आपने सीधे हमारी तरफ आना है, तो वहाँ पर हम लोग आपको गीत सुनाएंगे। तो आइए अब हम आपको मिलवाते हैं यहाँ के ग्रुप के सीनियर गुलकार शाहिद साहब से। अस्सलाम वालेकुम। आप इस ग्रुप के सबसे ज़्यादा सीनियर हैं और आप इधर इस ग्रुप में क्या परफॉर्म करते हैं? मैं एज ए गुलकारी करता हूँ, और मैं उस्ताद ज़ौहर साहब मेरे उस्ताद हैं, जिनसे मैंने मौसीकी सीखी है, और मैं कोशिश करूँगा कि आप मेरे इस काम से महसूस हैं। आप इस शोबे में कितने अरसे से वाबस्ता हैं? जी, मुझे कम से कम 25-30 साल हो गए हैं उस्ताद ज़ौहर साहब के साथ काम करते हुए, गुलकारों के साथ उठते बैठते 25-30 साल हो गए। अब आप इसके अलावा क्या काम करते हैं? मैं कारोबार है और नहीं। तो आइए अब हम इनकी खूबसूरत आवाज़ से सबसे कुछ सुनते हैं। तो अब आप हमें क्या सुना? मैं पंजाबी गीत सुनाता हूँ, ठीक है, पंजाबी गीत करता हूँ। अकबर साहब रिदम प्ले करेंगे, इंशाल्लाह बहुत पसंद होंगे। उस्ताद ये अकबर साहब हमारे रिदम के उस्ताद हैं, बहुत अच्छा रिदम प्ले करते हैं। इन्होंने आल पाकिस्तान में रिदम प्ले किया है, और ये सिंगिंग भी करते हैं, गुलकार भी करते हैं। तो सबसे पहले ये आपको एक कसीदा सुनाएंगे, तो उसके बाद में आपको पेश करूँगा। मौला अली की शान में कसीदा मैं आपको पेश करता हूँ। बड़ा पाले अली उलझियां निभा जान गए, जिहदे कोल तू सड़नाए अरशां दे राह जान गए। वो बड़ा लजपाले, वो बड़ा लजपाले,
मेरा मौला अली रहीम ते करीम अली, सोना मेरा मौला अली रहीम ते करीम अली। जो कीड़ियां तुलै इंसाना ताई, कीड़ियां तुलै इंसाना ताई, और रिज़्क बंदा जान दे ओ बड़ा लजपाले अली, ओ बड़ा लजपाले अली, जान दे ओ बड़ा लजपाल आएगी। अज तू मैनू वेख के नी, कल को सोना वेख के टुर जाएगी। छोटी उम्रे प्यार करी ना रुल जाएगी। अज तू मैनू वेख के नी, कल को सोना वेख के टुर जाएगी। छोटी उम्रे प्यार करी ना हाय। अजकल दिए दुनिया झूठी, झूठे कौल करार, मेरी मन ले सजना करी ना किसे नाल भी प्यार। ओ अजकल दिए दुनिया झूठी, झूठे कौल करार, मेरी मन ले सजना करी ना किसे नाल भी प्यार। सन जवानी अख मस्तानी रुल जाएगी। अज तू मैनू वेख के नी, कल को सोना वेख के टुर जाएगी। छोटी उम्रे प्यार करी ना हरे। काले शाल हथ विच फसदे ढोल रुमाल जाने, टुरदे ना नाल दुनिया सड़दी ए, दुनिया सड़दी ए। मोढे ते रखदे काले शाल हथ विच फसदे ढोल रुमाल जाने, टुरदे ना नाल दुनिया सड़दी ए, दुनिया सड़दी ए। हशर दिहाड़े ताईं शाला रुक जावन ए वेले, प्यार के जिथे फुल खिड़े ने सदा मैं कन वेले। तेरे दम दे नाल बहार करिए पक्के कौन करार, जग दी लख प्यारे बात नैना बालणिए, ये गल भुल्ली ना। मोढे ते रख गई काली शाल हथ विच फस गई ढोल रुमाल जाने, टुरदे ना नाल दुनिया सड़दी ए, दुनिया सड़दी ए। अंकल इफ्तिखार को कहेंगे अब आप हमें मोहम्मद रफ़ी का गाना सुनाएं, गीत सुनाएं। मोहम्मद रफ़ी साहब का गीत है जी, दो बोल। आपके पहलू में आकर रो दिए, आपके पहलू में आकर रो दिए। दास्ताने गम सुना कर रो दिए, आपके पहलू में आकर रो दिए। जिंदगी ने कर दिया जब भी उदास आ गए, घबरा के हम मंजिल के पास, सर झुकाया सर झुका कर रो दिए, आपके पहलू में आकर रो दिए। दास्ताने गम सुना कर रो दिए, आपके पहलू में
आकर रो दिए। बहुत अच्छे इसके भाई क्या हुआ? तो अब हम सफ़र साफ से गुजारिश करेंगे कि अब आप हमें बहुत खूबसूरत आवाज़ मस्तानी है मेरी महबूबा, बड़ी मस्तानी है मेरी महबूबा। सामने मैं सबके नाम उसका नहीं ले सकूंगा, सामने मैं सबके नाम उसका नहीं ले सकूंगा। वो शर्म के मारे रुक जाए तो मैं क्या कहूँगा। थोड़ा सा दीवाना, थोड़ी सी दीवानी है मेरी महबूबा, थोड़ी सी दीवानी है मेरी महबूबा। तो आइए अब हम लोग सुनते हैं इस ग्रुप के सबसे ज़्यादा सीनियर उस्ताद शहद साहब से। बहुता प्यार न करे नहीं ते रुल जाएगा, इथे रुल मोए लखां तुई रुल जाएगा। बहुता प्यार न करी नहीं ते रुल जाएगा, इथे रुल मोए लखां तुई रुल जाएगा। बहुता प्यार न करी नहीं ते रुल जाएगा। गल मुँह नल कहनी बड़ी सौखी हुंदी है, गल कह के निभानी बड़ी औखी हुंदी है। इथे रुल मोए लखां तुई रुल जाएगा। बहुता प्यार न करी नहीं ते रुल जाएगा। जिनके होठों पे हंसी पाँव में छाले होंगे, हाँ वही लोग तुझे ढूंढने वाले होंगे। जिनके होठों पे हंसी हमें भूल गया कखा वांगू रुल गया, हसना में भूल गया कखा वांगू रुल गया। जदा दियां टुट्टियां यारियां है, जदा दियां टुट्टियां यारियां। रातां नूं उठ उठ के रो लईदा लुक लुक के, बुरियां ने इश्क बीमारियां है, जदा दियां टुट्टियां यारियां। बैरिया वे तू इश्क नूं लीकां लाइयां ने, सानू मार मुकाया तेरियां जुदाइयां ने। बैरिया वे तू इश्क नूं लीकां लाइयां ने,
वाले सी गल्लां हमारियां है जदा दियां टुटियां यारियां रातां नूं उठ के रोली दे लुक के बुरियां ने इश्क बीमारियां है जदा दियां टुटियां यारियां जदा दियां टुटियां यारियां जदा दियां टुटियां यारियां मैं आपसे और आपके ग्रुप से इजाज़त चाहता हूँ। थैंक यू। तो अब मैं व्लॉग को यहीं पे एंड कर लगा हूँ। तो आप लोग कमेंट में जरूर बताना कि आपको मेरा ये व्लॉग कैसा लगा। तो अब मैं आपको फिर से कह रहा हूँ कि आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है एंड शेयर करना है। टिकटॉक के आईडी सैयद अली 2 नाम पे आप सभी लाइक, फॉलो एंड शेयर करना है। तब तक के लिए मिलेंगे अगली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।